हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आप सबों को जय सो और हमारे यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, सिद्धार्थ को पोहा खाने का मन कर रहा है। देख सकते गाजर कट रहा है अभी और सिद्धार्थ इधर बैठा हुआ है ना बेटा। गुड मॉर्निंग बोलो। गुड मॉर्निंग। नींद में है फ्रेंड्स सिद्धार्थ। तो अभी गाजर काट दे रहे हैं। देख सकते हैं गाजर काट रही है और शिमला मिर्चा भी है बाल्टी में, तो काट देते हैं और बना देते हैं। एक सिद्धार्थ को बहुत खाने का मन किया पोहा। हेलो फ्रेंड्स, तो देख सकते हैं यहाँ कटा गया है टमाटर, शिमला मिर्चा और गाजर और इधर मिर्चा और प्याज इसमें है। तभी बनेगा सिद्धार्थ का मनपसंद पोहा। सिद्धार्थ को बहुत खाने का मन किया है। फ्रेंड्स देख सकते हैं गाजर सब भुंजा रहा है अभी, कैसा दिख रहा है, कितना सुंदर दिख रहा है। गाजर है, शिमला मिर्चा। तो कितना सुंदर दिख रहा है फ्रेंड्स, देख सकते हैं। और ऐसे चिवड़ा निकाल ली है अभी डालने के लिए, अब दिखाएंगे बनने के बाद। फ्रेंड्स तो पोहा बन गया है, तो दिखाते हैं। सिद्धार्थ का तो सिद्धू की मम्मी तैयार कर दे रही है, देख सकते हैं। और पोहा बन गया है, देख सकते हैं। पोहा बन गया है, कितना सुंदर दिख रहा है। आज ज़्यादा सुंदर दिख रहा है पोहा। फ्रेंड्स देख सकते हैं मेरा और सिद्धार्थ का निकला है प्लेट में निकला है। तो जा रहे खाने हम लोग, क्योंकि हमको थोड़ा सा जाना है गांव जाना है फ्रेंड्स हमको, तो इसलिए थोड़ा सा नाश्ता कर लेते हैं, उसके बाद जाएंगे। तो सिद्धार्थ देख सकते खा रहा है। फ्रेंड्स हम लोग जा रहे खाने, बताते हैं कैसा लग रहा है खाने के लिए। मुझे अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स खाने में, खाने को तो अच्छा लग रहा है। सिद्धार्थ में मिलाने के लिए अच्छा लग रहा है। तो फ्रेंड्स टेस्टी खाने। फ्रेंड्स हम आ गए बाबू की स्कूल छोड़ के, क्योंकि पेंसिल भी छूट गया था, तो वहाँ से खरीदना पड़ गया हमको। पेंसिल खरीदना पड़ा, पहुँचाना पड़ा हड़बड़ा के, क्योंकि गेट बंद हो रहा था, इसलिए हड़बड़ा के पहुँचा दिया। और मम्मी के लिए नाश्ता हमने पास्ता डाल दिए है, पोहा बंद हो गया, पोहा डाल दी है, देख सकते इसमें टाइट हो गया। पोहा डाल दिए मम्मी के लिए थोड़ा सा ना नाश्ता के लिए। हाँ तो जा रहे फ्रेंड्स पहुँचाने, हम हेल जा रहे हैं, हेल जाएंगे बोले, लेकिन फिर बोले कि पहले नाश्ता थोड़ा सा माँ के लिए, तो वही लेने आए हैं। पोहा तो आप लोग को दिखाए, पोहा इसमें डाले हैं और पोहा इसमें डाले हैं, और रात का मछली सब्जी, इसमें रात का मछली सब्जी था, तो मालिक के लिए पहुँचा दे रहे। पूरा एकदम फ्राई करके, मतलब झोर और नहीं, सूखा सूखा ये भी डाला डाल दे रहे, इसको भी डाल दे रहे, सूखा ना, सूखा डाल दे रहे हैं। हाँ मम्मी खाएगी और पापा भी साग भात बनाएंगे, और हम लोग का तो साग बनेगा। तो फ्रेंड जाते हैं, अब मिलते हैं वहीं पर। हम गाँव आ गए हैं, तो माँ को दे दिए हम उसका नाश्ता और सब्जी। तो यही मेरा गांव है। गांव में किस टाइप का रहता देख सकते हैं, कि आप लोग पूछे थे कहाँ गांव है। मेरा गांव यही रातू हेल है, रातू डंडे हेल, जो रातू फनकेशन के बगल में है। तो यही मेरा गांव है, इसलिए आगे हैं आज। हम लोग आए हैं दरादली बाज़ार, अभी दिखाते हैं आप लोग को दरादली बाज़ार का नज़ारा। तो फ्रेंड्स ये दरादली के बाज़ार है, आगे दिखाता, आगे ज़्यादा भीड़ है। तो बाज़ार हम लोग आगे से जैसे टमाटर वमाटर सब कुछ है यहाँ।
तो फ्रेंड्स 10 दे रहे हैं। फ्रेंड्स तो हम बाज़ार से आ गए, तो बाज़ार से आए तो देख सकते हैं 2 गो मूढ़ी लिए हैं, एगो माँ के लिए और एगो हम लोग के लिए। देख सकते हैं खस्सी मूढ़ी लिए हैं, देख सकते हैं खस्सी मूढ़ी 2 गो है, यहाँ एक है, यहाँ एक है, 2 खस्सी मूढ़ी है और आधा केजी पचौनी लिए हैं। तो 2 गो लिए मूढ़ी और आधा केजी 1 केजी पचौनी लिए हैं माँ लोग के लिए और हम लोग के लिए। तो फ्रेंड्स जा रहे हम बनाने, दिखाते हैं फिर। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं मूढ़ी लाए हैं 2 गो। सीधा करके तो दिखाओ, किसका किसका मुंडी यार, सब तो देख सकते हैं 2 गो मूढ़ी और आधा केजी पचौनी है। तो 2 गो तो बना रहे फ्रेंड्स अभी। तो फ्रेंड्स ये देखिए खस्सी पचौनी और 2 गो मूढ़ी, तो दोनों मूढ़ी देखिए। तो एक किसका किसका मुंडी है, दोनों तो आपके के नहीं खस्सी है। का है, एगो माँ का, एक हम लोग का। आज पार्टी चलेगा, खड़ा करो, ठीक से खड़ा करो, सुतल सुतल दिख रहा है। हाँ तो वाइट वाला लग रहा है, वाइट वाला देख सकते हैं सिया भी लगी हुई है देखने में। एगो मेरी माँ का है खस्सी मूढ़ी और एगो हम लोग का है। तो सिद्धू पापा पूरा मेहनत करके बना रहे हैं। जिधर हम लोग रेंट रहते हैं उधर नहीं बना रहे हैं, क्योंकि रेंट मालिक शायद बोलेगा भी, इसलिए जिधर हम लोग रहते हैं इधर छाया पेड़ तरफ उधर ही बना ले रहे हैं सिद्धू पापा। गिर गया था और माँ लोग को ये भी बना दे रहे हैं मुंडी को। टाइम लगेगा ना, बड़ी परिश्रम कर रहे हैं सिद्धार्थ का पापा। फ्रेंड देख सकते हैं मुंडी को बनाने में, पर बाल तो हट ही गया ना जी। हाँ बाल हट गया, थोड़ा इसी के नीचे बचल है। देख सकते हैं बना रहे सिद्धार्थ का पापा। हल्का हल्का झोलिएगा का, हल्का झोलना है तो बाद में मारते। हाँ तो झोलेंगे थोड़ा थोड़ा, बोल रहे सिद्धार्थ का पापा। सिद्धू के पापा का बार बार स्थान बदल रहा है। अभी मुंडी मतलब मीट बन रहा है, अभी ना मुंडी का मीट बन रहा है। देख लीजिए ना जी, दिखा दीजिए ना, सींग तो दिख रहा है, सींग दिख रहा है उधर। मैया पापा का जब मदद कर देना। तुम क्या बोलो, तुम जा। हम नहीं, हम लोग खाने में हैं। तो सिद्धू पापा भी बना रहे हैं मुंडी, अभी कटा रहे, बहुत देर लगा ना झोलने में। झोले इसको छीले फिर झोले, अब इसको हड्डी इसके दांत सब निकालेंगे ना। तो सिद्धू पापा यहाँ झोलने आए, यहाँ झोला झोली किए आग जला के ना। और ये सिद्धू पापा बगल में है, वो तो बकरी घर है ना। अभी काट रहे हैं सिद्धू पापा। पूरा दिख रहा है। हाँ पूरा दिख रहा है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कटिंग हो रहा है। अब कटिंग हो रहा फ्रेंड्स।
तो और एक कटिंग करना बाकी है अभी। बाकी है दो वीडियो बनवा दे। नहीं अभी हम बोलेंगे एक बार बनाना है। बना रहे हैं। तो फ्रेंड्स दूसरा वाला कटिंग होने जा रहा है अब। थोड़ा 10-15 सेकेंड का। फ्रेंड्स हम चिकन तो मटन तो बना रहे थे, सिर आप लोग देखे बहुत समय लग जाता है और बहुत मेहनत लगता है बनाने में। तो देख सकते हैं काट के लेकर आए, क्योंकि मूली था और प्लस पचौड़ी था, लगभग 1.5-2 किलो आसपास होगा। तो इतना हुआ दोनों हम लोग का और माँ लोग का। तो अभी प्याज काटे से तो मम्मी, उसके बाद बनाएगी। तो थोड़ा सा हम फ्रेश हो लेते हैं क्योंकि छींटे उटक गए हैं। तो जा रहे हैं हम नहाने, थोड़ा सा नहा ले तो उसके बाद मिलते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं डालने जा रहे हैं मटन को। प्याज मुझे आ गया है इसलिए डाल दे रहे हैं। घरा के पानी तो घरा के छटनी छाप नहीं डालते। बहुत माँ पिएगी? चल तो पिलाएगा। लो माम लो लो मियाँ। लो भाती जल्दी आ लो, पानी लो। तो फ्रेंड्स हम डाल दिए थे सब्जी। ये अच्छा कटा है फ्रेंड्स, 150 में लिए थे मूली, लेकिन अच्छा कटा गया है। 1 किलो से ऊपर कटाया है। फिर अभी इसमें डालते हैं, ढकते हैं फ्रेंड्स। उसके बाद फिर हम फ्रेश हो गए, नहा धोवा लिए। थोड़ा ठीक नहीं लग रहा था, कोई निकल पाएगा नहीं। तो फ्रेश हो गए और सब्जी में हम लोग का मसाला वसाला डला गया, देख सकते हैं घर में छू रहे हैं। तो मसाला वसाला सब्जी डला गया हम लोग का। तो हम लोग का धीरे धीरे धीमी आंच में बनेगा। भून जाएगा। हाँ धीमी आंच में भून जाएगा, उसके बाद बन जाएगा। तो सब मसाला वसाला सब कुछ डाल के इसमें क्लियर कर हो गया है। तो अब पकना बाकी है, धीरे धीरे धीमी आंच में पकेगा। फ्रेंड्स हम लोग का खाना वाना बन गया है। तो अब हम लोग जा रहे हैं खाना खाने। तो सब्जी भी हम लोग का बन गया, तो चूल्हा भी बंद हो गया, देख सकते हैं। इसी तो मम्मी खाना निकाल रही है, कल खाना निकाले अभी। तो जा रहे हैं हम लोग खाने। आज हम लोग का खस्सी मूड़ी बना है। तो फ्रेंड्स हम लोग जा रहे हैं खाने। अच्छा पीस देंगे। तो देख सकते हो निकाल रही सब्जी अभी। सबसे फर्स्ट सिद्धार्थ के लिए निकाले अच्छा पीस। हाँ सिद्धार्थ के लिए अच्छा पीस।
खाता है इसलिए वो अच्छा अच्छा पीस। आदिवाड़ी स्कूल ना मियां ज़्यादा सीधा आप नहीं खाता इसलिए अच्छा अच्छा पीस उसके लिए आदत लेकिन मुड़ी में खोजे भी इससे अच्छा पीस थोड़ी मिलेगा। नहीं तो अच्छा पीस नहीं मिलेगा। आदिवाड़ी तो अच्छे अच्छे पीस मिलेंगे। आदिवाड़ी फ्रेंड्स ठीक है फिर दिखाते हैं। फ्रेंड्स हम लोग खाने बैठ गए हैं, देख सकते हैं। हम तो और लिए तो थोड़ा हमको हाथ नहीं ठीक लगा। है, हम लोग का तो बता दिए हैं क्या सब्जी है और दिखा चुके हैं वीडियो में। सिया भी खा रही है और सिया की मम्मी भी इधर खा रही है। लम्बी खबर तो खाते हैं फ्रेंड्स, उसके बाद मिलते हैं। हाँ दाई हम लोग तो खाना वाना खा लिए। अब हम लोग वीडियो को यहीं अंत करते हैं। देख सकते हैं मैं अब सुला रही सिया की मम्मी, सिया को सुला रही है। अब वीडियो को यहीं अंत करते हैं। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स। बाय फ्रेंड्स।